बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मास्टर शेफ़ रिजवान रिफाकत। मैं आज कमर्शियल किचन में बाबा फूड के किचन में मौजूद हूँ। यहाँ से पहले मैंने आपको एक रेसिपी जो है वो अपलोड की है, वो करी कोफ्ता और अंडे। उसके बहुत अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं और लोग कमेंट्स कर रहे हैं। मैंने ये चैनल बेरोज़गार नौजवान जो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं या जो लोग कुछ सीखना चाहते हैं उनके लिए ये चैनल मैंने शुरू किया हुआ है। और आज हम इस चैनल से यहाँ से आप अपने किचन से आपको सिखाएंगे ज़बरदस्त एक डिश बनाना। हर किसी की दिलकश डिश है ये है स्टूडेंट बिरयानी। ये हमारे मुल्तान की बहुत ही मशहूर बिरयानी है। ये शाह शम्स के दरबार के निचली साइड पे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उनकी बहुत ही मशहूर बिरयानी है ये। और वो साथ बिरयानी के साथ एक शामी टिक्की रख के देते हैं, तो वो शामी टिक्की भी मैं आपको बनाना सिखाऊंगा बाद में। इस रेसिपी में सिर्फ मैं आपको स्टूडेंट बिरयानी बनाना सिखाऊंगा कि ये बनती कैसे है। ये कमर्शियल तरीके से, कमर्शियल किचन से मैं आपको तमाम जो आइटम है, उसके अलावा 2 किस्म की और बिरयानी है वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। और फ्राइड राइस जो हैं वो भी सिखाऊंगा, एग फ्राइड राइस हैं वो भी सिखाऊंगा, चाइनीज़ राइस की जितनी भी डिशें हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा कि ये यहाँ से कमर्शियल किचनों में तैयार कैसे होती हैं। और अब ये मैं आपको, वैसे तो यहाँ पे ज़्यादा तैयार होती है बिरयानी हमारे किचन में, लेकिन मैं आप लोगों की सहूलत के लिए, आपको समझाने के लिए मैं 2 किलो चावलों की बना रहा हूँ। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये करना क्या है और इनके इंग्रेडिएंट क्या क्या हैं। ये मैंने 2 किलो सेला चावल ले लिया था और इनको 1 से 1.5 घंटा पहले मैंने इनको भिगो दिया था। और अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप इसको 10 से 15 मिनट भी भिगो सकते हैं नीम गर्म पानी में। नीम गर्म पानी में आप इसको 10-15 मिनट भिगो दें। उसके अलावा मैंने एक ये पतीला ले लिया था और पतीले में मैंने 8 से 10 लीटर पानी डाल दिया था। ये देखें पानी उबाइल हो रहा है। अब मैं इसके अंदर 2 टेबल स्पून ऑयल, 2 टेबल स्पून ऑयल मैंने इसमें डाला। और ये मैं इसमें डाल रहा हूँ बादियान के फूल और ये तेज़पात, ये मैं इसके अंदर शामिल कर रहा हूँ। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ सिरका, 1 कप सिरका। ये अंदाजे से मैंने डाल दिया, आप 1 कप डालें। अब ये चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। अब इसमें जाएगा नमक। नमक जो है ये आप डालें 1, 2, 3, 4 टेबल, ये स्पून, बड़े वाला स्पून है मेरा, ये वाला स्पून 4 डाल लें मैंने नमक के इसमें। नमक का ख़ास ख्याल रखिएगा आप, नमक से ही खाने का टेस्ट बढ़ता और कम होता है। अब ये मैं इसमें चावल ऐड कर रहा हूं। ये मैंने इसमें चावल 2 किलो ऐड कर दिए हैं और इसको मैंने तकरीबन 7 से 8 मिनट तक उबाइल करूंगा। उसके बाद ये, या अगर आपके पास, आपको ऐसे अंदाजा ना हो तो आप इसको चावल निकाल के चेक भी कर सकते हैं कि 5 मिनट लेते हैं, 6 मिनट लेते हैं, ये आग के फ्लेम पे होता है। मैंने फ्लेम हाई किया हुआ है, 7 से 8 मिनट लगेंगे इसको, ये चावल बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आप इसको करना क्या है। लें जी, ये बिरयानी जो है ये 3 स्टेप में तैयार होगी। पहला स्टेप मैंने आपको बताया था कि पानी और चावल मैंने पानी में डाल दिए हैं, पानी उबाइल हो करके उसमें सिरका, बादियान के फूल, तेज़पात, बड़ी इलायची और उसमें ऑयल के 2 टेबल स्पून डाल के वो मैंने उबलने रख दिए हैं। 7 से 8 मिनट में वो तैयार हो जाएंगे। उसके लिए मैंने 2 किलो, दूसरा स्टेप है इसका कि कौरमा तैयार करने का। कौरमे के लिए हमने 2 किलो चिकन ले लिया है, उसको नमक और सिरका लगा के रख दिया है 5 से 7 मिनट पहले। एक बड़ा बॉल, ये आधा किलो दही, या ये इस बॉल में ये दही है। 2 टेबल स्पून खुश्क धनिया पिसा हुआ, 8 से 10 सब्ज मिर्चें, ये वाली एक प्याली देखें आप, ये ब्राउन प्याज, फ्राई प्याज, और 1.5 गड्डी जो है वो मैंने ली है लहसुन की, और 4 इंच का टुकड़ा एक अदरक का। 2 टेबल स्पून सुरख मिर्चें,
5 अदद टमाटर या 1.5 पाव टमाटर, 5 अदद ये साइज के टमाटर, और 5 से 6 टेबल स्पून कसूरी मेथी, और ये है बिरयानी मसाला 2 टेबल स्पून बिरयानी मसाला इसमें जाएगा। जस्ट ये मेरा खुद तैयार किया हुआ बिरयानी मसाला है। तो अगर मैं आपको इस बिरयानी मसाले का तरीका बताता इस रेसिपी में तो ये बहुत बड़ी हो जाती, इसीलिए मैं आपको अब सिर्फ बिरयानी बनाना सिखाऊंगा। ये हमारा खुद तैयार करदा बिरयानी मसाला है, ये मैं फिर आपको अलग से इसकी एक रेसिपी डाल दूंगा। तो आप कोई भी अच्छी कंपनी का अगर इस्तेमाल करना चाहें तो 2 टेबल स्पून, अगर अच्छा ना हो तो 2.5 टेबल स्पून ये आप डाल दें। उसके अलावा ये है आमचूर पाउडर, वाइट वाला आमचूर पाउडर, और ये है घी, मैं घी में तैयार करूंगा, घी में बहुत टेस्टी बनती है। और ये है तकरीबन हाफ बाउल सब्ज़ धनिया और हाफ बाउल पुदीना, 2 टेबल स्पून है हमारे पास इमली, और उसके अलावा इसमें जाएगा सैफिक एसिड या टाटरी, ये टाटरी इसमें डालेंगे। उसके अलावा इसमें जाएगा लेमन का जूस, और इसमें जाएगा जर्दा कलर और येलो कलर, रेड कलर, और इसमें जाएगा असेंस, ये असेंस है, ये इसमें जाएगा 1 टेबल स्पून। अगर अच्छे वाला है तो कौरमे में जाएगा 1 टेबल स्पून, अगर हल्का है तो 1.5 टेबल स्पून आप इसमें डालना। और ये नमक जाएगा 2 टेबल स्पून या हस्बे जायका। नमक और मिर्च को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं जी। लीजिए लहसुन अदरक जो है ये मैं इसमें डाल रहा हूँ ग्राइंडर मशीन में, इसका मैं पेस्ट बना लूँगा। टमाटर, लहसुन अदरक और सब्ज़ मिर्चें और दही, इनको मैं ग्राइंड करके रखता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे बनते हैं। लें जी, ये मैंने आधा किलो दही लिया था, इसको मैंने हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। और ये 1.5 पाव से ज़्यादा या 1.5 पाव टमाटर थे बड़े साइज़ के 5 अदद, इनको मैंने हल्का सा पानी डाल के, क्योंकि टमाटर में पहले भी बहुत पानी होता है, इसमें ज़्यादा पानी आपने इस्तेमाल नहीं करना। और ये लहसुन अदरक जो मैंने आपको बताया था 1.5 गड्डी लहसुन की और 4 इंच का टुकड़ा एक अदरक का, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया कम पानी डाल के। ये 10 से 12 अदद सब्ज़ मिर्चें थी, इनको भी मैंने काट के और इनको ग्राइंडर में मशीन में डाल के इनको मैंने कम पानी डाल के ग्राइंड कर लिया है। और अब हम आपको बताते हैं कि हमने ये जो है ना कौरमा तैयार करने के लिए हमने सबसे पहले ये पतीला लिया है। इस पतीले को आप ऊपर चढ़ा दें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके अंदर ये 2 चम्मच बड़े घी के, ये 1 और ये 2 बड़े चम्मच घी के मैंने डाल दिए। इसको अब मैं गर्म होने देता हूँ। आप भी घी इस्तेमाल कीजिएगा, रेस्टोरेंट में जहाँ पे भी है ना ये घी ही इस्तेमाल होता है। वैसे अगर आप ऑयल इस्तेमाल करना चाहते हैं या ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो वो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन घी से इसका टेस्ट बिरयानी का ज़्यादा बेहतर बनता है। ठीक है, पहले ये घी गर्म हो चुका है, अब इसके अंदर मैं ये लहसुन अदरक का पेस्ट है ये शामिल कर रहा हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी बिरयानी, स्टूडेंट बिरयानी जो है वो आपको तैयार करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, आप भी इसी तरीके से तैयार कीजिएगा। अगर आपने इससे ज़्यादा तैयार करनी है तो ये तमाम जो इंग्रेडिएंट हैं इनको आप डबल कर लें तो फिर ये 4 किलो की तैयार हो जाएगी। अगर कम करनी है 1 किलो की तैयार करनी है आपने तो फिर आप 1 किलो की इसे हाफ कर लें तो फिर ये 1 किलो हो जाएगी। उसके अलावा अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो मेरा व्हाट्सअप नंबर मौजूद है नीचे, तो उस पर आप व्हाट्सअप पे आ जाएं और उसमें आप मुझसे जो दिल करे पूछ सकते हैं, मैं आपको बताने के लिए हर टाइम हाजिर हूँ। मेरा मकसद है कि बेरोज़गार नौजवान जो अपना काम शुरू करना चाहते हैं, रेस्टोरेंट बनाना चाहते हैं, बर्गर, जिंगर बर्गर या कोई भी चीज़ आप लगाना चाहते हैं, तो तमाम जो फूड आइटम हैं मैं आपको उनकी प्रोफेशनल किस तरीके से तैयार होते हैं उनकी रेसिपी आपको सिखाऊंगा इंशाल्लाह। लीजिए 3 से 4 मिनट मैंने इसको जो है लहसुन अदरक को थोड़ा सा भून लिया है। मुझे लग रहा है कि इसमें घी कम है, मैं थोड़ा सा इसमें घी और शामिल कर रहा हूँ। ये घी थोड़ा सा मैंने और शामिल किया है इसमें। और इसके अंदर अब मैं ऐड करूँगा ये चिकन। बिस्मिल्लाह। हाथ धुले हुए हैं मेरे, ये नहीं है कि ग्लव्स पहनो, दस्ताने पहनो, ये सब फजूल बातें हैं, इस तरह नहीं काम होता। ये देखो, ये मैंने सारा चिकन इसके अंदर
ऐड कर दिया, इसको साइड पे कर दें और इसको अच्छी तरह से इसमें भून लें। 5 मिनट तक मैं इसको इसमें भुनाई करूंगा। बिरयानी का या कोई भी खाना आप तैयार कर रहे हैं उसका सारा दारोमदार भुनाई पे है। अगर आपकी भुनाई अच्छी हो गई है तो समझें कि आपका खाना भी टेस्टी बन गया है। अब ये 5 मिनट के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या ऐड करना है। जी मैंने इसको 5 से 6 मिनट मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको पकने दिया है। अब ये देखेंगे हल्का हल्का घी छोड़ना शुरू कर दिया इसने। अब मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ ये 2 टेबल स्पून बिरयानी मसाला जो हमने खुद तैयार किया हुआ था, 2 टेबल स्पून सुरख मिर्चें, 2 टेबल स्पून खुश्क धनिया पाउडर, 2 टेबल स्पून इमली, और ये कसूरी मेथी बहुत प्यारी खुशबू लेके आती है बिरयानी में, 4 टेबल स्पून 4 या 5 टेबल स्पून कसूरी मेथी। अब मैं इसको फिर अच्छी तरह मिक्स करके 3 से 4 मिनट तक भून लेता हूँ और फिर इसके बाद मैं आपको इसकी लुक दिखाता हूँ और फिर इसमें क्या ऐड करना है वो मैं दिखाता हूँ। लेकिन मैंने 3 मिनट तकरीबन इसको भूना है। उसके बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ ये सैफिक एसिड या टार्टरी, ये 1/4 स्पून, ये देखें ये टच है सिर्फ इसका। ये टार्टरी डाल रहा हूँ 2 किलो कौरमे में और 2 किलो बिरयानी में ये टार्टरी। और ये डाल रहा हूँ मैं केवड़ा सेंस है, ये देखें 1/2 टेबल स्पून केवड़ा सेंस, ये मैंने इसमें डाल दिया। लेमन जूस, क्योंकि नींबू आजकल बहुत महंगे हैं ईद की वजह से, ये लेमन जूस ये मैं डाल रहा हूँ, ये 1 टेबल स्पून लेमन जूस ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और फिर इसके अलावा अब हमने क्या कुछ बचाया हुआ है, दही, सब्ज़ धनिया, पुदीना, ब्राउन प्याज, ये चीज़ें हमने बचाई हुई हैं, और आमचूर, ये फिर मैं आपको बाद में बताता हूँ। यानी हमने इसको मज़ीद अच्छी तरह 3 से 4 मिनट भून लिया। अब यहाँ पे आपको मेरी बात समझे, यहाँ पे ये जर्दा कलर जो है ना, ये मैं कौरमे में ही डाल रहा हूँ। 3 कलर मैं इसमें बिरयानी में इस्तेमाल कर रहा हूँ, पीला कलर, जर्दा कलर और रेड कलर। पीले कलर को और जर्दा कलर को मैंने पानी में मिक्स करके रख लिया है। और ये जर्दा कलर है ये 1/4 टी स्पून ये मैं कौरमे के अंदर शामिल कर रहा हूँ। और उसके अलावा ये दही, ये दही शामिल कर रहा हूँ इसमें। मैं थोड़ा सा इसको मिक्स कर लूँ। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है इसकी, आप इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत ही प्यारी। ये ब्राउन प्याज हमने अब बाद में डालना है। जर्दा कलर भी मैंने कौरमे में ही शामिल कर दिया, पीला कलर और सुरख कलर मैंने बचा लिया, पुदीना धनिया भी बचा लिया और आमचूर भी बचा लिया मैंने। समझ लो जी। इस टाइम पे आके जब आपके इस कंडीशन में कौरमा आ जाए, बबल्स उठने शुरू हो जाएं और कौरमा आपका घी छोड़ दे, इस कंडीशन में आपने इसके अंदर ये जो ब्राउन प्याज है इसको आपने ऐसे चूरा करके ऐसे इसमें डाल दें। इससे इसकी जो है ना ग्रेवी बहुत ही प्यारी बनेगी और आपकी बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनेगी। इस टाइम पे आके आप इसके अंदर ये डाल दें और इसको मिक्स कर दें। ये टोटल तकरीबन 18 से 20 मिनट में ये कौरमा तैयार हो जाता है जी। हम तो बनाते हैं 15-15, 20-20 किलो का कौरमा तैयार होता है यहाँ पे। आपको मैं ये सब सिखाने के लिए आपको 2 किलो का हमारा हमने लास्ट पे इसके अंदर ब्राउन प्याज शामिल किया था। अब इसकी ये इस कंडीशन में ये कौरमा तैयार हो गया, इस कंडीशन में। अब 3 मिनट हमने इसको प्याज डाल के भुना था, ये कौरमा हमारा रेडी हो गया है। अब हमने ये तवा इस साइज़ का हमने चूल्हे पे हाई फ्लेम पे, ये फुल गर्म हो गया चूल्हा और तवा ये हमने फुल फ्लेम पे इसको चढ़ा दिया था। अब इस साइज़ का पतीला हम इसको छोड़ देते हैं। थोड़ा सा जो है ना ये घी इसके नीचे लगाएंगे।
अब मैं आपको इसकी तय लगाने का तरीका समझा रहा हूँ। मैंने पतीला रखा, तवा गर्म हो गया, फुल हाई फ्लेम पे चावल डाल दें इसके अंदर थोड़े से। ये चावल हमने इसकी तय लगाने की बड़ी टेक्निक से लगाएं। इंशाल्लाह आपकी बिरयानी जहाँ भी आप काम शुरू करेंगे, घर में बनाएंगे, ये बड़ी पसंद की जाएगी। किसी फंक्शन पे बनाएं, इस रेसिपी से आप तैयार करें। ये मैंने इसके अंदर चावल की तय लगा दी। अब मैं इसके ऊपर ये कौरमे की तय लगाऊंगा। ये मैंने इसके ऊपर कौरमा डाल दिया। अब इसके ऊपर मैं ये हाफ टेबल स्पून बिरयानी मसाला ऐसे ऐसे छिड़क दूंगा। और ये पुदीना ये ऐसे इसके ऊपर छिड़क दूंगा। साथ में धनिया, बड़ी ही प्यारी इसकी खुशबू आएगी। इंशाल्लाह आप ट्राई करें इसको, और जो भी खाएगा वो खाता ही रह जाएगा। फिर इसके ऊपर मैंने चावल, ये देखें। फिर इसको जितनी बारीक तय लगाएंगे आप, छोटी तय लगाएंगे, उतना ही आपके चावल बड़े प्यारे तैयार होंगे। चावल की तय, ये कौरमा, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है ये। आप लोगों के लिए मैंने बड़ी मुश्किल से इसको तैयार किया है। ये लगा दिया। ये फिर हाफ टेबल स्पून बिरयानी मसाला ऊपर छिड़क दें, ये ऐसे। फिर धनिया, ये फिर हमने इसके ऊपर डाला बिरयानी मसाला और ये आगे हमारा पुदीना के बगैर धनिया नहीं आएगा। हर तय में मैंने धनिया, पुदीना और बिरयानी मसाला, और एंड पे ऊपर ये पीला कलर मैं इसके ऊपर डाल रहा हूँ। ये पीला कलर डाल दिया। ये रेड कलर हमने बोतल में बना के रखा हुआ है, ये रेड कलर डाल दिया इसमें। ये फिर धनिया, पुदीना और ये थोड़ा सा बिरयानी मसाला ऊपर छिड़क दिया। अब इसको ये कपड़ा लगा के मलमल का मैंने गीला किया हुआ है, ये लगा के इसको हम दम दे देंगे 8 से 10 मिनट। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने इसको तवा रख के 5 से 6 मिनट हाई फ्लेम पे तवे को गर्म किया, फिर इसकी फ्लेम को कम कर दिया और फिर 10 से 12 मिनट इसको दम पे रख दिया ऊपर वजन दे के। अब मैं इसका दम खोलने लगा हूँ। चूल्हा मैंने बंद कर दिया है। अब इसको आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये देखें। फ़ाबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। फाबी, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। ले जी, ये फाइनल लुक आ गई है। अकेला अकेला इसका चावल है, बिल्कुल ज़बरदस्त। रेसिपी अच्छी लगी हो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसको ट्राई करें। दुआओं में याद रखिएगा। अब नए आने वाली जो मेरी वीडियो होगी वो आप तक पहुंचती रहेगी।